बदलते मौसम और पोल्यूशन के प्रभाव सबसे पहले बच्चे के ऊपर पड़ती है। इसकी वजह से बच्चों को खांसी हो जाती है और पूरा दिन इरिटेट हो जाती है, उसका नींद नहीं आता, उसका बहुत सारा प्रॉब्लम हो जाती है। इसकी वजह से माँ भी बहुत परेशान हो जाती है। लेकिन अब बेबी ऑर्गेनिक की तरफ से आया है कंठप्रास, जिसमें है अम्बा हेल्दी एंड पुष्कर मूंग, जो है 100% ऑर्गेनिक और जिससे बच्चे की खांसी तो ठीक हो गई ही, उसके साथ जो इरिटेशन है, ब्रीदिंग प्रॉब्लम है, सब कुछ सॉल्व हो जाएंगी। और सबसे अच्छी बात है कंठप्रास का टेस्ट। इस सिरप को लेने में बच्ची नाटक नहीं करती और लेने के बाद उसका जो एनर्जी है इससे वापस चली आती है, उसका स्लीपीनेस भी बहुत कम होता है। इसलिए कंठप्रास इज द बेस्ट सिरप है।